फ्रेंड्स, वेलकम टू जस्ट एट वॉच चैनल। जैसा कि हम सब जानते हैं, कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है और इस समय वो इतनी जल्दी से स्प्रेड हो रहा है, लोग उतने ही इन्फेक्टेड हो रहे हैं। मैं यहाँ अभी अपनी मम्मी के यहाँ आई हुई हूँ और यहाँ पर हमारे छोटे-छोटे बच्चे हैं, मेरे भाई की छोटी बेटियाँ हैं और यहाँ मेरी छोटी-सी बच्ची भी है। हम सब बहुत परेशान थे कि हम ऐसा क्या उनको खिलाएँ ताकि उनकी इम्यूनिटी बूस्ट हो। तब हमने डॉक्टर से डिस्कस किया। डॉक्टर ने कहा कि हो सके आप ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी पीजिए, नींबू का रस लीजिए जिसमें सिट्रिक फूड हो उसको ऐड करिए, जिंजर गार्लिक अपने खाने में खूब ऐड करिए और गर्म पानी में नींबू का रस मिला के पीना मत भूलिएगा। ये सब देखते हुए मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसी रेसिपी शेयर की जाए जो कि इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बन जाए। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक, जो कि हेल्दी भी है और क्विक भी बन जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले कुकर में मैंने पालक लिया हुआ है, बीटरूट 1 पीस बीटरूट मैंने पूरा कट किया है, गाजर 1 पीस, टमाटर 1, गार्लिक, जिंजर। अब हम इसे 1 ग्लास वाटर डाल के बॉईल करेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमारी वेजिटेबल्स जो है पालक वगैरह वो भी पानी को छोड़ेंगी, तो हमने इसमें 1 ग्लास ही पानी इसमें ऐड किया हुआ है। अब हम इसे 3 विसिल होने तक इसे स्टीम में पकाएंगे। सब्जियों को मैंने बॉईल करने के लिए लगा दिया है कुकर में। कुकर को मैंने उतार लिया है 3 से 4 विसिल के बाद। आप देखिए, अगर ये सब्जी अगर नहीं पकती है तो आप इसमें और भी विसिल ले सकते हैं ताकि सब्जी अच्छे से गल जाए। अब हम इसमें जो पानी है उसे अलग कर लेंगे। देखिए, हमने सब्जी को और जूस को अलग कर लिया है। जूस जो हमारा इम्यूनिटी बूस्टर जूस रेडी हो चुका है। ये सब्जियों को आप फेंकिए मत, ये बहुत ही हेल्दी होती है। आप इसे पाव भाजी की तरह बनाकर ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं, इसे रोटी के साथ भी सब्जी बनाकर खा सकते हैं, इवन राइस के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है और ये बहुत हेल्दी भी होती है। तो है ना, कितना अच्छा कॉम्बिनेशन। आप इसे सब्जी भी यूज कर सकते हैं और इसका जूस भी ले सकते हैं। लेकिन आप जूस को हमें कैसे सर्व करना है वो मैं आपको बताती हूँ। अब जूस को सर्व कैसे करें वो मैं बताती हूँ। इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट, ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक पेपर, नींबू का रस, मिला देंगे। हमारा गर्मा गर्म इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक रेडी हो चुका और ये बहुत ही हेल्दी है और पीने में भी ये बहुत टेस्टी लगता है। इवन इसे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। आप इसमें टमाटर डाला है इसलिए लेमन इसमें ध्यान से डालिएगा क्योंकि ज़्यादा खट्टा होने पर हम इसे पी नहीं सकते। लेकिन ये कॉम्बिनेशन जो टमाटर, पालक, गाजर का है बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो आप भी इसे अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, हमारी तो रेसिपी कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अब टाइम आ गया है उसमें इम्यूनिटी बूस्टर तड़का देने का। तो आज हम अपनी रेसिपी की जो बनाए हैं उसके बारे में मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का जो हमारा इंग्रेडिएंट्स थे वो बीटरूट, पालक, गाजर, जिंजर, गार्लिक, टमाटो ये थे। तो ये तो उसमें हमने टमाटो यूज़ किया है, लेमन यूज़ किया है, तो विटामिन सी है, जो कि डॉक्टर खुद कहते हैं कि गर्म पानी में हमको कोरोना के टाइम पे विटामिन सी लेना चाहिए। और साथ में हमने बीटरूट यूज़ किया है, इसमें नाइट्रेट होता है बीटरूट में और इसमें इतना पावरफुल होता है कि इवन ये कैंसर को भी रोकने में हेल्प करता है। तो आप समझ सकते हैं बीटरूट हमारे लिए कितना उपयोगी है। और सबसे बड़ी बात, ये एंटी स्ट्रेसफुल होता है। इवन इसमें हमारा आयरन पाया जाता है जो कि हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाने में हेल्प करता है। और साथ में पालक में भी रिच आयरन पाया जाता है जो कि हमारे ब्लड सेल्स, प्लाज्मा को बढ़ाने में हेल्प करता है। तो इन सबको मिला के जो हमने आज ड्रिंक बनाई है वो इतनी स्ट्रॉन्ग है कि अगर आप इसको 10 से 15 डेज लेंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपका इम्यून सिस्टम बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। और ये आप उसे करके देखिएगा और अपने घर में इसे गर्मा गर्म अपने बच्चों के साथ पीजिए। और ये इतना टेस्टी लगता है कि बच्चे भी इसे बहुत इंटरेस्ट के साथ पियेंगे। तो ये तो बात हो गई हमारे आज ड्रिंक की और हेल्दी खाने की। और पर आज हम कहते हैं कि कोरोना जितना बढ़ रहा है हमें अपनी पॉजिटिव थिंकिंग रखनी चाहिए। तो पॉजिटिव थिंकिंग हमें रखनी है, क्यों रखनी है, इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको सुनाती हूँ। आज की स्टोरी पॉजिटिव थिंकिंग में है और ये तो दोस्तों की कहानी है। एक का नाम रहता है सू और दूसरे का नाम रहता है जेंसी। बहुत अच्छे दोस्त रहते हैं और साथ में दोनों को पेंटिंग का बहुत शौक रहता है और वो अपना जीवन भी पेंटिंग बनाकर ही चलाते हैं। वो जितना भी पेंटिंग बनाते हैं उसे बेचते हैं और जितनी आय आती है उसी में वो खुश रहना चाहते हैं। पर उनमें से जो हमेशा निगेटिव थिंकिंग लेके चलती है, वो हमेशा ये सोचती है कि आगे क्या होगा, हमारा जीवन कैसे चलेगा। और वही जेंसी हमेशा खुश मिजाज वाली रहती है। वो जैसा समय रहता है वो हमेशा हर समय में खुश रहना चाहती है और वो अपनी पेंटिंग से बहुत प्यार करती है। और ऐसे ही समय कटता चला जाता है और एक समय ऐसा आता है कि उनकी गाँव में पूरी तरह से निमोनिया फैल चुका रहता है। सारे लोग निमोनिया से ग्रसित हो जाते हैं और वही बीमारी सू को भी लग जाती है और सू अपनी निगेटिव थिंकिंग के कारण और बीमार हो जाती है और वो ये मान के बैठ जाती है कि अब वो जिंदा नहीं रहेगी। वहीं डॉक्टर भी आते हैं और सू को देखते हैं और वो ये जगह के से बोलते हैं कि तुम सू को बोलो कि वो
पॉजिटिव थिंकिंग रखे। अगर वो पॉजिटिव थिंकिंग रखेगी तो वो जल्दी ठीक हो जाएगी। अगर ऐसा उसका ऐसा नहीं रहा तो वो बहुत ही जल्दी अपना उसको ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये सुनकर जेंसी पूरी तरह से घबरा जाती है और वो सू के पास जाती है और उसको बहुत समझाने की कोशिश करती है कि तुम ऐसा कुछ करो ताकि तुमको खुशी मिले। डॉक्टर ने कहा है अगर तुम अपने मन में ये ठान लोगी कि तुम बहुत ठीक हो सकती हो तो तुम जरूर ठीक हो जाओगी। पर सू इस बात को मानने को तैयार ही नहीं होती है और वो हमेशा उदास रहती है और उदास होने के कारण वो दिन पे दिन और बीमार होती जाती है और वो हमेशा विंडो की तरफ देख के काउंटिंग करती रहती है। जेंसी को बहुत गुस्सा आता है और एक दिन जेंसी जाके सू से पूछ ही लेती है आखिर तुम विंडो में क्या काउंट करती रहती हो। तब सू बोलती है विंडो के बाहर जो प्लांट है उसकी हर दिन लीव्स गिरती रहती है। जिस दिन उस प्लांट की जो लास्ट लीफ बचेगी वो गिरेगी उस दिन मेरा लास्ट दिन रहेगा, उस दिन मेरी अंतिम सांसें चलेगी। ये सुनकर जेंसी को तो बहुत गुस्सा आ जाता है कि सू ने क्या ठान लिया। उसको तो पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है और वो तो रख नहीं रही है और उल्टा ये गलत गलत सोचते जा रही है और ये सुनकर वो पूरी तरह से परेशान हो जाती है। तब जेंसी जाती है अपने पड़ोसी बर्मन के पास में। बर्मन जी भी बहुत अच्छे पेंटर रहते हैं और वो काफ़ी उम्र हो चुकी रहती है और काफ़ी बीमार भी रहा करते हैं। जब वो जेंसी की सारी बात सुनते हैं कि सू ने ऐसा ठान लिया है कि जिस दिन वो प्लांट की लास्ट लीफ गिरेगी उस दिन उसका लास्ट समय रहेगा, ये सुनकर बर्मन को भी बहुत गुस्सा आता है और वो जेंसी से बोलते हैं कि ऐसा उसको सोचना नहीं चाहिए, हमेशा अच्छा काम करना चाहिए और हमेशा अच्छी उम्मीद के साथ ही जीना चाहिए। जहाँ चाह होती है वहीं राह होती है। मेरी भी एक ही इच्छा है कि मैं अपने जीवन में एक ऐसी पेंटिंग बनाऊं जो कि लोगों को जीवन दे सके। देखो कब मेरी इच्छा पूरी होती है। ये बोलकर वो बर्मन वहाँ से चले जाते हैं और जेंसी भी सू के पास चली आती है और उस रात बहुत तेज तूफान आता है, बहुत तेजी से बारिश होती है, पूरा गाँव पानी से भर जाता है। ये सारे लोग अपने खिड़की दरवाजे बंद कर लेते हैं और वहीं पे जेंसी भी खिड़की को बंद करने लगती है। तब सू बोलती है खिड़की को मत बंद करो, आज इतने तूफान में वो तो प्लांट की जो लास्ट लीफ है वो तो बचने वाली नहीं है, वो गिर जाएगी और मैं उसको गिरता हुआ देखना चाहती हूँ क्योंकि उसके गिरते ही मेरी डेथ हो जाएगी। ये सुनकर जेंसी उसको समझाती है वो गिरेगी या नहीं गिरेगी उसका मुझे पता नहीं है, लेकिन बाहर से जो हवा आएगी उससे तुम जरूर बीमार हो जाओगी। ये बोलकर वो विंडो को बंद कर देती है और सू और जेंसी सोने चले जाते हैं। जब सुबह होती है बारिश बंद हो चुकी रहती है और जेंसी जाके विंडो को ओपन करती है और देखती है कि अरे प्लांट की जो लास्ट लीफ है वो इतने आंधी तूफान में भी नहीं गिरी और वो जाके सू को बोलती है देखो वो लास्ट जो लीफ बची है वो भी उसमें गिरी नहीं है और जब इतने तुम बोलती थी इतने तूफान में वो गिर जाएगी तब सू देख के बहुत खुश होती है और बोलती है अरे वाह, जब इतने आंधी तूफान को वो लास्ट लीफ उसको झेल सकती है तो मैं अपनी बीमारी को कैसे नहीं लड़ सकती। मैं अपनी बीमारी से लड़ूंगी और मैं बहुत जल्दी ठीक होकर दिखाऊंगी। तब उस लीफ से उसे पॉजिटिव थिंकिंग मिलती है और सू ऐसे बोलती है कि मैं पेंटिंग करूंगी और वो बहुत खुश रहने की कोशिश करती है और उस दिन से वो हमेशा अपने आप को पॉजिटिव थिंकिंग लाकर अपने आप को खुश रहने की कोशिश करती है कि अब कोई भी परिस्थिति हो मैं तो हमेशा उसको पॉजिटिव ही लूंगी और वो वाकई में ठीक भी हो जाती है। जब डॉक्टर उसको देखने आते हैं और बोलते हैं अब तो सू पूरी तरह से ठीक हो चुकी है, सू और जेंसी बहुत खुश होते हैं और ऐसे ही दिन चला जाता है। जब 3-4 दिन बीत जाते हैं तब सू उससे पूछती है कि आजकल बर्मन जी दिखाई नहीं देते हैं, वो कहाँ चले गए। तब जेंसी उसको रिप्लाई देती है बर्मन जी अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी डेथ हो गई। ये सुनकर सू को बहुत बुरा लगता है। बोली तुमने मुझे क्यों नहीं बताया। बोले तुम बहुत बीमार थी इसलिए मैंने तुम्हें नहीं बताया। कि उस रात की बात है जिस दिन तुम ये मान के बैठ गई थी कि आज आंधी तूफान में वो एक प्लांट की लीफ और बचने वाली नहीं है, वो गिर जाएगी और तुम्हारा आज लास्ट डे है। ये बात बर्मन जी को पता थी और उन्होंने विंडो के बाहर जो तुम प्लांट समझ के वो लीफ समझी हो वो रियल में प्लांट और लीफ नहीं है, वो एक पेंटिंग है जिसको तुमने देखकर सोचा कि वो लीफ नहीं गिरी है और तुम्हें विलिंग पावर मिली और आज तुम ठीक हो। ये सुनकर सबको बहुत बुरा लगता है कि अब बर्मन जी हमारे बीच में नहीं रहे। पर उनको जेंसी समझाती है उनकी हमेशा से एक ही इच्छा रही है कि वो एक ऐसी पेंटिंग बनाए जिससे लोगों को जीवन मिल सके। उन्होंने वही किया, उन्होंने अपनी इच्छा पूरी करी और तुम्हारे को उन्होंने जीवन देकर चले गए। ये सुनकर सू को बुरा तो लगता है कि बर्मन जी हमारे बीच नहीं रहे, पर उसे खुशी भी होती है कि उन्होंने अपनी इच्छा पूरी कर दी। वाकई में उनकी पेंटिंग ने उसे एक जीवन दे दिया और उस दिन से वो एक सू और जेंसी एक इंस्टीट्यूट ओपन करते हैं जिसका नाम बर्मन इंस्टीट्यूट पे रखते हैं। वहाँ वो लोगों को पेंटिंग सिखाते हैं और उसी से अपना जीवन चलाते हैं। और वो जब भी पेंटिंग नए स्टूडेंट को सिखाते हैं तो पहले एक लीफ बनाना सिखाते हैं और उन्हें वो स्टोरी सुनाते हैं कैसे उसने अपनी बीमारी से उससे लड़ा और कैसे हमें हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखना चाहिए। और ये बात पूरे गाँव में भी फैल जाती है कैसे उसने पॉजिटिव थिंकिंग लाके अपनी विलिंग पावर से अपनी बीमारी से उसको फाइट किया और वो ठीक होकर दिखाई। तो आज की स्टोरी हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। फ्रेंड्स अब टाइम आ गया है स्टोरी के मोरल का। आज की स्टोरी का मोरल यही है कि अगर हम पॉजिटिव थिंकिंग रखेंगे, ज़्यादा डरेंगे नहीं, बस अपने आप में प्रिकॉशन लेंगे और हम हमेशा ये सोचेंगे कि ये बुरा समय है आगे आके टल जाएगा, पर हमें स्वस्थ रहना है और मस्त रहना है, तो श्योर हम बताते हैं ये बुरा समय भी टल जाएगा और हम कोरोना जैसी बीमारियों से भी लड़ सकते हैं। बस हमें हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग के साथ चलना चाहिए। तो आज इसी के साथ हम अपनी स्टोरी और वीडियो यहीं पे कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं अपने आने वाले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए